हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल AR इंटेलिजेंट किड्स पर। आज का टॉपिक है फोनिक साउंड। आज मैं आपको बताऊंगी फोनिक साउंड के बारे में। पहले तो मैं आपको बताती हूँ फोनिक साउंड होता क्या है। हर इंग्लिश अल्फ़ाबेट का हिंदी में एक साउंड होता है, उसी को फोनिक बोला जाता है। हमारे टाइम पर तो A फॉर एप्पल इस तरीके से पढ़ाया जाता था, पर आज के टाइम पर बच्चों को फोनिक्स की हेल्प से ही पढ़ाया जाता है। इससे बच्चे इजीली रीडिंग करना सीख जाते हैं। तो आइए देखते हैं कौन से अल्फ़ाबेट का किससे क्या साउंड निकलता है। ए है, बी ब, सी क और ख का साउंड मिक्स होता है, सी ख, डी ड, ई ए, एफ फ साउंड होगा इस तरीके से, जी ग, एच ह, आई ई, जे ज, के ख जो सी का साउंड है, एल ल साउंड होगा ल, एम म साउंड एन न साउंड ओ ओ नहीं ओ, पी फ प और फ मिक्स, फ, क्यू ख, ख, आर र, एस स साउंड होगा टी ठ, यू अ, वी वो, ऊपर वाले टिप नीचे वाले लिप से टच होकर बोला जाएगा वो। डब्लू का भी वो ही होता है, पर इसको वो इस तरीके से बोला जाएगा वो। वी वो वैन, डब्लू वो वॉच, एक्स इस तरीके से, वाई य, जेड ज। तो ये हैं फोनिक साउंड। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।